कोई दिखा क्या? मेरे को तो कोई नहीं दिखा भाई। मैंने देखा ही। भाई सेम घर में मत घुसना प्लीज। नंबर 4 को कुछ है क्या? मेरे घर में घुस गया। अपने लिए ये मैप सब बहुत सही है भाई। इस मैच में अपना मतलब टीम वर्क बहुत बढ़िया होता है ना। हेलो हेलो हेलो। हेलो। लेजर साइट चाहिए किसी को? क्या चीज? लेजर साइट। ये एनिमी है भाई, ये एनिमी है पक्का। मत जाओ मत जाओ मत जाओ। ओ तेरी, मेरे को बंदा दिख नहीं रहा था। ये एनिमी था। मेरे घर ये में बंदे एनिमी हैं। था। मेरे घर में बंदे हैं। मैं आ रहा हूँ। रुको पुश मत करना, मैं आ रहा हूँ। मैं भी आ रहा हूँ। मैं ऊपर से एम लेता हूँ, ठीक है? ये जो भाई अगले घर में, इसी घर में सॉरी। एक सेकंड, मार दिए। हाँ मार दिया। एक ही था। रुकने तो दिया भाई, बुला के मार देते हैं। फायदा क्या कि दूर से आए बचाने। नहीं यार मैं देखा एक है तो अपने पास वो कॉन्फिडेंस तो है ना। अरे ये तो वीकेंड ही है तो बाप है आप सबके, तो फिर चला है। बढ़िया, स्कारल बढ़िया। इस मैप में एक एकेएम यूज करना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। क्यों? एक मैं गेम तो बहुत सही मेरे है। को चाहिए था। मैं नहीं करता वैसे मैप में कभी एकेएम यूज। ये बंदा बॉट्स को मार के खुश हो रहा है। प्रॉब्लम क्या है? अच्छा, अरे स्कोप नहीं है यार यहाँ पर। मैंने उठा लिया। किसी और को चाहिए तो, कोई आ नहीं रहा था तो मैंने उठा लिया। तो मार्क क्यों किया दे फिर? दूंगा मैं दे दूंगा एक्स्ट्रा मेरे पास। अरे मेरे को लगा वेस्ट ना हो जाए, कोई आ तो रहा नहीं, मैं उठा लेता हूँ। मेरे पास ही पड़ा हुआ है सिल्वर। ड्रैगन। मयंक भाई आप गाड़ी लेके आओ। अच्छा नहीं है कि उल्टी साइड है, हम सही जा रहे हैं। आ रहा हूँ आ रहा हूँ। कि आजा गाड़ी लेके। भाई मेरी लूट तो पूरी है। गाड़ी ऊपर किसने चढ़ा दी? मैंने चढ़ा दी भाई, आपकी जान बचाने आया था फुल स्पीड में। ना प्लेयर नहीं बनना चाहिए भाई। एक्स्ट्रा 3x मिल गया मुझे। ये बता दो। लेफ्ट में जाओ। और लेफ्ट। ये थोड़ा ना है कि कुछ भी आसमान मारो, ध्यान से जाओ। सीधा बहुत चलो, कम। सीधा सीधा सीधा। अरे रेड जोन है। दोनों फुल स्पीड से जा रहे हैं, मेरे को डर लग रहा है। सीट बेल्ट लगा लो। मिल नहीं रही है। डर बढ़ता जा रहा है। रुको रुको पानी रुको में। रुको रुको अरे रुको। पानी में डूब जाऊंगा। बस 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 रुक जाओ। ये दिखा ही नहीं था तो उल्टा जा रहा था। जाते ना। पहले पता था। रोजा है। ओहो ओहो ओहो। ओहो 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 ओहो। आप इसको देखो, मेरे को पीछे से दिखता नहीं, हूँ कि दूसरा भाई। दूसरा कहीं और है। अरे भाई है मेरे सामने, वही गया अभी। उस पर स्कोप लगाया हुआ था मैंने। लगा। कहाँ पे इसके मांग भाई? पीछे ड्रैगन, गलत देखा, इसके पीछे। ये अभी इसके पीछे भी एक जना गया है, 2 जने हैं। एक नहीं है मान भाई, 2 जने हैं, ठीक है। पीछे पूरा स्क्वाड है भाई, पीछे पूरा स्क्वाड है। 2 नॉक।
सही है, सही है, सही है। Enemies ahead. किल करो उसे, किल करो। वो आएगा, उन्हें आने होगा। और एक सामने जो पत्थर है उस पे है, ठीक है। अरे किल करो भाई उसे कोई। मैं 2 नॉक किया, अभी किल नहीं मिला। यहाँ पे 3 बंदे हैं और इस पत्थर के पीछे है। Enemies ahead. पीछे से। अरे यार एक गोली और पड़ती है, नॉक था। मैं गाड़ी लेके जा रहा हूँ, ठीक है। 2 नॉक किए। इस पत्थर के पीछे 2 आगे नॉक किए हैं। आगे पुश कर रहा हूँ। इसके मेरे को पीछे से कवर दो बस। 3 पूरी स्क्वाड गई उधर वाली तो। नहीं। Bring up voice chat. उनमें अब से एक किससे है। रिवाइव मार करने रहा लगा था। उसी पत्थर वाले को मार रहा हूँ, तुम्हारे को तुम लोग मार रहे थे। 3 पीछे, मैंने स्क्वाड खत्म कर दिए। Enemies ahead. हाँ देखा मैंने। ये क्या बंदा है, ये क्या कर रहा है? क्या सोच के और उसने है। मुझे मारा, इसी ने मुझे मारा। हवा में शॉट। किल ऑलरेडी। बढ़िया। अरे जोन आ रही है, जोन। मैंने 2 शॉट दिए थे उसे। मेरे पास सिर्फ 9 गोलियां बची हैं सिबलिंग की। किसी ने गोलियां उठा ली थी उसमें से। उसके पास है एडब्ल्यूएम की बुलेट। ये भाई नीचे रहो, नंबर 4 नीचे रहना। पहले लोकेशन देखो। ये भाई ने मार दिया। हाँ, एक को ऊपर था, मार दिया। मुझे दिख रहा उसका नहीं लगा। और भी है। ड्रॉप किया है ना। हाँ, नहीं मिल गया। मैं राइट से फ्लैंक कर रहा हूँ। अरे राइट से सेंटर में पहुंचोगे। यहाँ पे तो 2-3 बंदे ही होंगे। ये पत्थर के पीछे। किस वाले? Enemies ahead. Enemies इसी ahead. आपके पास वाले। इसके आगे पीछे आपको एक दिखा मुझे। ऊपर है नीचे? ऊपर है, इसी ठीक। पत्थर के ऊपर। दिख गया। नॉक किया। एक गिली सूट में है। अरे ऊपर आके मारो यार। आ रहा हूँ। 2 नॉक हैं। अरे रिवाइव दो ये भाई, पहले मुझे दो। मैं पहले नॉक हुआ था ना। हेल्थ भी इस हिसाब से जाएगी। ऊपर आ जाना मेरे को। ये बंदा कौन है? MK14 चला रहा है। अरे गिर गया। केला Enemies लेटा हुआ ahead. से। भाई एक बंदा और है, और एक का किल। आजा बस रिवाइव दे। मयंक भाई कवर दो। अरे मैं ऊपर चढ़ नहीं पा रहा हूँ। आप कवर की बात कर रहे हो। चढ़ गया।
बहुत सही, बहुत सही। वेकन को मैसेज कर दो।